I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel, Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik. We all are looking forward for 2022, isn't it? The way after 2020, we all were looking forward for 2021 and we thought all of a sudden there will be some magic happening and 2021 is going to be really great. To many of us, we realized that it was more or less the same. To many of us, we realized, yes, it did pick up the momentum, but again, it required some more inputs or perhaps not to that same level as we used to be till 2019. To many of us, we realized that that was the best time that we got to work upon ourselves, our own personal development, our own spiritual journey, our own path and our own thinking in terms of what we need to do. So this was 2021. Now I know this is a very awaited video and we are going to be discussing about 2022 now. What is it? Because we all are waiting. We are waiting with bated breaths as to what is going to happen in 2022. What is going to happen for all of us, for each one of us, our family, our relations, our community, our society, our country, the world altogether. So there are a lot of ifs and there are a lot of question marks. So I'll try and answer them to the best of my abilities, to my understanding of numerology as to how we are going to take it forward. Welcome to Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik and thank you so very much for reposing your love, faith and affection. And main tahe dil se aap sabhi ka aabhaar, aap sabhi ke liye shukriya zahir karungi because aapki badolat main is journey ko bahut aage tak le aayi hoon. Aur हाँ, नए साल की शुरुआत होने वाली है नए एस्पिरेशंस के साथ. सिंस द पोर्टल ओपन 11/11 का, विच आई हैड अ वीडियो विच आई शेयर्ड विद ऑल ऑफ यू, आई थिंक लॉट ऑफ थिंग्स आर बीइंग मैनिफेस्टेड, लॉट ऑफ थिंग्स आर फॉलिंग इनटू प्लेस एंड दोज ऑफ वेयर वी आर नॉट, दे आर ऑल्सो ट्राइंग देयर लेवल बेस्ट की चीज़ें उस हिसाब से ठीक से होने लगे. तो अब ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए लेट मी स्टार्ट क्विकली. आज मैं इस वीडियो में आपको क्या क्या बताने वाली हूँ. बिफोर आई बिगिन विद इट, मैं सबसे पहले आपको समझाने वाली हूँ कि 2022 में ऐसी क्या यूनिक चीज़ें होंगी या व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय 2022. सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, कौन कौन से एरियाज़ में, विच आर द फील्ड्स, विच आर द इंडस्ट्रीज, विच आर द ऑर्गेनाइजेशंस विच आर गोइंग टू बी बेनिफिटेड ड्यूरिंग दिस ईयर 2022. थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ, आपको कुछ cautions and precautions what as on generally on everybody which you need to do and you which you should avoid doing it because of certain specific reasons behind them. So is video ko aur der na karte hue, let's begin with first an understanding of what is meant by 2022. Agar aap dekhoge to two number teen bar aa raha hai lekin us teen bar ke beech mein ek zero aaya hai. So when I say two is a feminine number. We all have discussed about number 2. 2 is a feminine number. 2 का मतलब क्या है? 2 is a water sign. 2 is a moon sign. 2 का मतलब क्या है? हमारी सारी emotions, हमारी सारी feelings, हमारा सारा whatever is softness in the heart, ये दिल का number है, right? So 2 के बाद next आ रहा है 0. Now 0 is what? 0 is completion of so many things. 0 is number of universe. 0 is number of completion. 0 is also number of beginnings. A new beginning which is going to happen. 0, उसके बाद 1, 2, 3, 4 ऐसे चलते हैं. और बहुत बार हम जब डिजिट के बाद में 0 लगाते हैं तो वो एंडिंग्स होती हैं बहुत सारी चीज़ों की. तो आपकी लाइफ में, बहुत सबकी लाइफ में, बहुत सारी चीज़ों की एंडिंग होंगी, बहुत सारी चीज़ों की नई बिगिनिंग होंगी और बहुत सारी चीज़ें हम नंबर 2 यानी फेमिनिन एनर्जी से जुड़े होंगे. अब हम बात करते हैं 2022 यानी बाद में डबल 2 आ गया. इमेजिन इस साल के अंदर कितनी एक्सट्रीम में फेमिनिन एनर्जी ने काम करना है. दैट इज अमेजिंग. तो ऑल द मेन आउट देयर, ऑल द पीपल हु आर हियर, ऑल द बॉयज और द गाइज हु आर वॉचिंग दिस मस्ट अंडरस्टैंड कि इस टाइम पे फेमिनिन एनर्जीज प्रोमिनेंट रहेंगी अगले साल, यानी उनका पायदान आपके पायदान से ऊपर होगा. बुरा मानने की बात नहीं है, इसमें कोई खराबी नहीं है. कभी कभी कहते हैं ना, 100 सुनार की एक लोहार की. तो कभी कभार हमें ज़रूरी भी हो जाता है कि हम अपनी लाइफ में कुछ चीज़ों को तवज्जो दें. बहुत बार हम अपने इमोशनल साइड को, अपनी थॉट प्रोसेस वाली साइड को हम वी ब्रश देम अंडर द कारपेट. हम उनको नहीं सोचते, हम उनको नहीं देखना चाहते. बट दिस इज़ द टाइम व्हेन यू आर गोइंग टू बी टॉकिंग अ लॉट अबाउट लॉट ऑफ थिंग्स. नाउ व्हेन आई कंबाइन द नंबर्स टुगेदर 2022, सो 3 times 2 आया, सो मच ऑफ अ वाटर एनर्जी एंड इनको टोटल कर रहे हैं तो क्या आ रहा है? 6. अब 2
कि कंपैटिबिलिटी किन से है और सिक्स की किन से है इसकी बात करते हैं, और टू होने के नाते और सिक्स होने के नाते ये दोनों नंबर्स क्या हैं, इवन नंबर्स हैं। तो आपको लगेगा अरे इसका मतलब तो ऑड नंबर्स के साथ कंपैटिबिलिटी नहीं है क्या? बिल्कुल है, कुछ की है कुछ की नहीं है। सो अगर हम टू नंबर की बात करें तो कौन से नंबर्स हैं जिनके साथ कंपैटिबिलिटी होगी? सिक्स के साथ होगी, एट के साथ होगी, नाइन के साथ भी होगी, बिकॉज नाइन इज़ अगेन अ नंबर ऑफ कंप्लीशन। नाइन खत्म करता है जैसे जीरो कंप्लीट करते हैं। सिमिलरली एंड मल्टीपल्स ऑफ नाइन इज ऑल नाइन ऑल द टाइम। सो अनदर इज नंबर सिक्स। तो अगर हम सिक्स की बात करें तो सिक्स की कंपैटिबिलिटी किससे होगी? सिक्स इज कंपैटिबल टू टू थ्री फाइव सिक्स एंड नाइन। इमेजिन सो मैनी। सो ऐसा नहीं है कि बहुत सारी कंपैटिबिलिटी नहीं है, डेफिनेटली है और बहुत हद तक है। अब हमें ये तो समझ में आ गया कि तीन बार टू आया है और इसका टोटल सिक्स आया, यानी मून और वीनस ये दो स्टार्स हैं, दो प्लैनेट्स हैं जिनकी एनर्जीज हमें साल भर हमारे साथ रहने वाली हैं। इन प्लैनेट्स के अंदर ऐसा क्या है, व्हाट इज़ इट दैट वी कैन लुक फॉरवर्ड टू ड्यूरिंग दिस ईयर 2022, व्हाट काइंड ऑफ इंडस्ट्रीज एंड व्हाट काइंड ऑफ थिंग्स आर गोइंग टू बी रियली टेकिंग अ पीक और अ स्टीप यू नो हाई और थिंग्स दैट विल बी डूइंग वंडर्स। So, अब इस सेकेंड पार्ट ऑफ दिस वीडियो इज ऑल अबाउट इट। सो यू कैन आइदर टेक अ स्क्रीन शॉट और यू कैन पेन इट डाउन द काइंड ऑफ थिंग्स विच आर द काइंड ऑफ इंडस्ट्रीज विच आर गोइंग टू बी रियली रियली गेटिंग बेनिफिटेड आउट ऑफ इट। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट द टोटल इज सिक्स, अदरवाइज इट इज टू। सो सिक्स इज ऑल विद लक्ष्मी, आई टोल्ड यू। मैंने आपको पहले भी, अगर हो सके तो प्लीज़ गो ऑन माई न्यूमरोलॉजी सेक्शन ऑफ प्लेलिस्ट एंड यू कैन फाइंड अ वीडियो ऑन नंबर टू एंड यू कैन फाइंड अ वीडियो ऑन नंबर सिक्स। सो लॉट ऑफ आंसर्स यू विल गेट फ्रॉम दोज टू वीडियोज़, बिकॉज लॉट ऑफ डिटेल्स अबाउट नंबर टू पर्सनैलिटी एंड नंबर सिक्स पर्सनैलिटी यू विल गेट इट देयर एंड यू विल रेजोनेट इट। सो दोज आर द थिंग्स विच आर गोइंग टू बी टेकिंग प्लेस मेजरली। सो इंडस्ट्रीज विच आर गोइंग टू बी रियली डूइंग ग्रेट, सो द इंडस्ट्रीज विच आर रिलेटेड टू परफ्यूम इंडस्ट्रीज, the branded industries which have brands in them, the education industries, in case we are taking the education to a higher level, because we are all educating things and we are, if we are twisting and turning a little bit of it towards more of spirituality, towards more of understanding, towards more of basic and towards more of emotions and understanding and our mental health, if we start working along with education in this, then it is going to really really help. Another thing is modeling. So another is the luxury boutiques which are there. Lot of industries in terms of media, in terms of even spiritual field. Then occult sciences. Then you can also look at all the jewelry guys, the ones which are doing a lot of jewelry business a lot in terms of your the social media is going to be really taking a lot of taking a leap forward. Okay, then artists, they can really do wonders. Authors will be able to do wonders. Anything and everything which is related to your mental health, more towards spirituality, more towards mental health, so as to see to it that because it is energy of water, and water energy is that energy that keeps flowing all the through. So lot of energy on something related to love, something related to marriage, in family affairs, because number two is all about family. They want to have the family united. Now I move to the next aspect, that आप इस टाइम पे क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं जिनको आप देखेंगे समझेंगे और वो बार बार होंगी आपकी लाइफ में। आपके इस पूरे साल के अंदर आपके इमोशंस विल बी रनिंग हाई, यू विल बी मोस्ट ऑफ द टाइम यू विल बी एक्सपीरियंसिंग दैट योर हार्ट इज़ विनिंग ओवर योर हेड। यू विल ट्राई एंड यूनाइट, बिकॉज दैट्स वॉट नंबर टू डज, इट ट्राइज एंड यूनाइट। सो यू विल फाइंड दैट लॉट ऑफ थिंग्स विल बी कमिंग बैक टू द सिचुएशन विच इज़ यूनिटी एंड यूनाइटेड एफर्ट्स विल बी देयर ऑफ एवरीबडी इन द फैमिली इन द वर्क प्लेस। You will be seeing that all of a sudden, even if you were not very spiritual or even in terms of religious, so you will start getting engaged into more acts of spirituality. You will start understanding your own self. You will start doing a lot of personal grooming and happiness. You will start serving a lot of people. You will start becoming extremely helpful for others. The
artists, the entertainment industry people, they will also start excelling because there will be now different modes of entertainment. There will be different and new ways through which you will be getting into the entertainment industries. So the businesses which are related with entertainment industry will also do really well. And the businesses in terms of jewelry will also do very well. All of a sudden, there will be a surge in terms of this. The designer kind of clothes that people love to wear, the branded clothes. So it is all about Lakshmi Maa ka yehi sab cheez hai na. That is how sixth number is all about. Ki aapko sab kuch pehenna, odhna, khana. You want the best of food, you would be wanting to have, you know, wear the either the precious jewelry or semi-precious jewelry. Cosmetic industries bahut acha karegi, architects bahut acha karenge. So this is how you will find these things happening over and over and over again. हाँ, हो सके तो क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं इन केस योर नंबर्स आर कंपैटिबल. जो मैंने पहले नंबर्स बताए जो कंपैटिबिलिटी के साथ हैं, तो आप अगर वो कंपैटिबल नंबर्स हैं तो आप उनके साथ में क्या कर सकते हैं. यू कैन वेयर ओपल्स, यू कैन वेयर डायमंड्स, यू कैन वेयर येलो सफायर्स. कलर्स के लिए अगर आप मुझसे पूछोगे तो आई विल से ट्राई एंड वेयर द लाइट कलर्स, यू नो, बहुत जैजी डार्क ब्लैक एंड वाइट को अवॉइड करो. अदर कलर्स विच आर रियली गुड फॉर 2022 इज लाइट शेड्स ऑफ ग्रीन. यू कैन हैव लाइट शेड्स ऑफ ब्लू, ऑल द लाइटर कलर्स, राइट. नाउ आई एम गोइंग टू बी टेलिंग यू कपल ऑफ थिंग्स दैट यू डोंट नीड टू डू या जहाँ आपको ध्यान रखना है एज अ पीस ऑफ एडवाइस आई विल से. सो सबसे पहली एडवाइस मैं आपको ये दूंगी. बहुत बार आपको जब लगेगा आपके इमोशंस आर रनिंग टू हाई, टेक अ ब्रेक. टेक अ ब्रेक फ्रॉम द प्लेस और फ्रॉम द सिचुएशन. ओके, व्हेन यू टेक अ ब्रेक फ्रॉम द सिचुएशन और यू टेक अ ब्रेक फ्रॉम द प्लेस, तो उससे क्या होगा, आपका जो इमोशनल उथल पुथल मची हुई है वो आपको उसमें थोड़ा सा आप डेविएट होके दूसरी तरफ अटेंशन दोगे एंड विद द रिजल्ट आपकी चीज़ें बेटर होंगी बिकॉज आपको आप उस चीज़ को किसी दूसरी नज़र से देखने की कोशिश करेंगे, राइट. सो ये तो सबसे पहली चीज़ है जो आपको एज अ पीस ऑफ एडवाइस एज अ कॉशन मैं दूंगी. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग ये बोलूंगी कि बहुत बार जब हमारी मून एनर्जी या वाटर एनर्जी एक्टिवेट होती है तो हमारी ग्राउंडिंग होनी ख़त्म हो जाती है, यानी हम हमारी रूट चक्रा इम्बैलेंस होना सबसे पहले शुरू होता है. तो उसके लिए सबसे सिंपल काम है, आप नंगे पैर अगर ज़मीन पे चलते हो, आप नंगे पैर अर्थ पे चलते हो यानी घास पे चलते हो, कच्ची मिट्टी पे चलते हो, दैट इज़ गोइंग टू डू अ लॉट ऑफ अर्थिंग फॉर यू. उससे क्या होगा, आप जो इमोशनली आप इनबैलेंस्ड हो रहे हो वो वापस से बैलेंस होने शुरू कर दोगे. तो जो आपकी मैरिटल इशूज़ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं या वर्क प्लेस पर प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो चीज़ें आपकी ठीक होने लगेंगी. अनदर पीस ऑफ एडवाइस इज दैट अवॉइड गेटिंग इन टू एनी एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप बिकॉज दैट इज गोइंग टू स्पॉइल योर होल लाइफ, नॉट ओनली दिस पर्टिकुलर ईयर, फॉर अ स्पर ऑफ अ मिनट और अ मोमेंट और ईयर्स, दैट कैन रियली रिफ्लेक्ट बैडली ऑन योर ओन बिकॉज उसके बाद से आपकी चीज़ों में परेशानी आपको ही होगी इवेंचुअली. सो इट इज़ बेटर दैट, क्योंकि ये फैमिली का नंबर है, इवेंचुअली तो होना तो वही है जो एक साथ मिलके होना है. Another aspect is very very important. This is the last advice to you, जो हमेशा मैं आप सबको बोलूँगी ध्यान रखने के लिए. जब हम signatures करते हैं, जैसे मैं sign करती हूँ तो I sign after my date I write, say for example today is 6th of December, so I'll write 6/12/21, right. Now you know when you will be writing any date /22. सो 2/2 प्लीज़ अवॉइड राइटिंग, क्योंकि 2 और 2 क्या है, 4 होता है. 4 होता है राहु का नंबर, राहु इज़ ऑल अबाउट कार्मिक. सो जहाँ जहाँ फिर आपकी जहाँ कार्मिक कनेक्शंस हैं वो वापस सरफेस पे आ जाएंगे, वो आपको वापस से परेशान करने लगेंगे. सो जो आप इफ़ यू आर ट्राइंग टू कट द कॉर्ड्स फॉर योर कार्मिक कनेक्शंस, वो नहीं हो पाएंगे. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू राइट द कंप्लीट डेट 2022 पूरा लिखें आप, रादर देन सिंपली राइटिंग 2/22. That is one advice which I would tell everybody to write, whosoever is signing a check or signing papers or signing anything important. Rest of it, I think if you ask me, more or less, ये साल बहुत सुहाना सुहाना प्यार भरा बहुत अच्छे वाला होने वाला है, दिल से रूज हो गए. हाँ, मिडिल एजड वुमेन के लिए ये बहुत अच्छा होगा. सो ऑल द मैन आउट देयर, आई टोल्ड यू इन द बिगिनिंग ऑल्सो, इवन नाउ आई एम रिपीटिंग इट, बहुत सारी फीमेल्स अपने कुकून में से निकल के अपनी पहचान बनाएंगी और बहुत सारे फील्ड्स में अपनी पहचान बनाएंगी एंड दे विल बी यू नो दे विल गेट मोर नोन एंड दे विल गेट मोर अप्रिसिएशन एंड दे विल गेट मोर नॉलेज, नॉट नॉलेज बट दे विल गेट मोर कनेक्टेड विद दी मासेस एंड
इट्स अ फीमेल एनर्जी, बोथ 6 एंड 2. सो आपके लिए अच्छा यही रहेगा पीस ऑफ एडवाइस, अपने घर की सभी महिलाओं से, आपकी माताएं, आपकी बहनें, आपकी बेटर हाफ्स, योर डॉटर्स, वेयर एवर, गिव देम ड्यू रिस्पेक्ट एंड गिव देम अ लॉट ऑफ लव एंड अफेक्शन, बिकॉज दैट इज़ वॉट विल ब्रिंग लॉट ऑफ चेंजेस एंड वंडर्स इन योर लाइफ. डोंट टेक इट अदरवाइज. ऐसा नहीं है कि मेन का ईयर नहीं है, मेन का भी ईयर है. देर आर लॉट ऑफ मैन हु हैव 6 इन देयर नंबर, डेस्टिनी नंबर और द बर्थ नंबर. सिमिलरली देर लॉट ऑफ मैन हु हैव 2 इन देयर बर्थ नंबर और द डेस्टिनी नंबर और कॉम्बिनेशन ऑफ नंबर्स. सो दिस इज ऑल अबाउट 2022. अब आप मुझे पूछोगे, मैम हमारा क्या होगा, मेरा तो बर्थ नंबर ये है, मेरा तो डेस्टिनी नंबर ये है, ऐसे में क्या किया जाए, और माई लाइफ पाथ नंबर इज दैट. सो इन दैट केस कीप वॉचिंग द वीडियोज़ आई विल. अब डिसम्बर का मंथ शुरू हुआ है तो थोड़ा थोड़ा करके तो मोमेंटम बनेगा, एक साथ में सारा कुछ थोड़ी शेयर कर दूंगी. सो आई विल बी टेकिंग अप वन नंबर एट अ टाइम एंड वी विल डिस्कस अबाउट इट. आज हमने ओवरव्यू किया 2022 का. थैंक यू सो वेरी मच एंड गॉड ब्लेस यू. भगवान करे आपके सबके घर में बहुत अबंडेंस आए और 2022 आपके पूरे परिवार को, आपके सबके, आपके नियर एंड डियर वंस को, आप सबको अच्छे से रहे आप, और आपको बहुत खुशहाली मिले. एंड यू स्टे ब्लेस्ड एंड यू स्टे अबंडेंट. ऑल द वेरी बेस्ट. गॉड ब्लेस यू. लव यू ऑल.